तो हेलो गाइस, नमस्कार। तो गाइस देखिए, आज का इस वीडियो में मैं इंजन के साउंड के बारे में जानकारी देने वाला। तो गाइस देखिए, गाड़ी स्टार्ट के करके आपको मैं दिखा देता हूँ ये वेट का साउंड है या क्रैंक का साउंड। तो गाइस देखिए, वीडियो एंड तक देखना, स्किप मत करना। तो गाड़ी में स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस जो सुन लिया वो साउंड उसका क्रैंक का है। अगर आपकी गाड़ी में ऐसा साउंड आए तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपका इंजन का क्रैंक का साउंड है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।